वेट ये कोई नॉर्मल टॉय नहीं है, ये है AI रोबोट डॉग, एक स्मार्ट मैकेनिकल रोबोट जो किड्स को क्रेजी कर देता है। इसका रिमोट कंट्रोल काफ़ी स्मूथ है, आगे चलाओ, पीछे लाओ, लेफ्ट राइट टर्न करिए। कंट्रोल काफ़ी फास्ट और रिस्पॉन्सिव है। इस रोबोट्स के मूवमेंट्स काफ़ी एडवांस हैं। ये स्मूथली डिफरेंट पोजीशन चेंज करता है, पावरफुल स्टंट परफॉर्म करता है।